लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। रुक रुक कर हुई तेज बारिश, गर्मी व धूल से लोगों को मिली बड़ी राहत। मानसा मित्तल, आज मौसम ने करवट ली तो सुबह से रुक रुक कर हो रही तेज बारिश ने भयानक गर्मी व धूल से मानसा शहर के लोगों को बड़ी राहत दिला दी है। उनके चेहरे खुशी से खिले देखे गए, परंतु शहर के प्रमुख बाजारों व गलियों में पानी भरने से शहर की आबादी कई भागों में बंट गई। एक बार स्थिति यह हो गई कि लोगों को घरों में से निकलना कठिन हो गया। आज हुई पहली बारिश ने नगर काउंसिल के सीवरेज के प्रबंधों की पोल खोल दी है। शहर के प्रमुख बाजारों व गलियों में बारिश का पानी भरने पर जल थल एक हो गया। दूसरी तरफ धान की फसल लगाने की तैयारी में जुटे किसानों के चेहरों पर रौनक दिखाई दी। खेती मोटरों के लिए बिजली व नहरी पानी की कमी के कारण किसानों के खेतों में बोई सब्जियां व हरा चारा सूख रहा था। अब धान की पनीरी लगाते समय भी इस फसल को काफी पानी की जरूरत थी। इस समय नरमे की फसल को भी पानी की कमी खटक रही थी। कहां कहां भरा बारिश का पानी। स्थानीय शहर के बस स्टैंड रोड, अस्पताल रोड, चक्केरिया रोड, ललुआना रोड, वन वे ट्रैफिक रोड, गौशाला रोड के अलावा अंडरब्रिज में बारिश का बेतहाशा पानी भर गया। व्हीकलों को भी आवागमन में काफी दिक्कत होती है। अब रात से रुक रुक कर हो रही बारिश से पूरे शहर का हाल बेहाल है। शहर के आसपास के क्षेत्रों में बारिश का अधिक पानी भरने की खबरें मिल रही हैं। जमहूरी अधिकार सभा ने उठाई मांग। जमहूरी अधिकार सभा के जिला प्रधान एडवो बलकरण बली ने कहा कि अकाली कांग्रेसी नेता जिले का सर्वपक्षीय विकास करने की खोखले दावे कर रहे हैं, परंतु मानसा शहर में हुई पहली बारिश ने उनके झूठ का पर्दाफाश कर दिया है। उन्होंने आरोप लगाया कि जिला प्रशासन ने शहर में बारिश के पानी की निकासी का कोई ठोस हल करने की जगह नई कोर्ट रोड पर कचहरी के गेट ऊंचा उठाकर अपना द्वार संवार लिया। इसी तरह तीन कोनी के पास डिप्टी कमिश्नर की रिहायश में पानी दाखिल होने से रोका गया, परंतु शलक रोड का बड़ा बुरा हाल है। उन्होंने मांग की कि शहर को बारिश के पानी से बचाने के लिए पूरे शहर के नालों व सीवरेज की सफाई करवाई जाए व भाई गुरदास वाले जौहर की खुदाई का कार्य जल्द मुकम्मल किया जाए, नहीं तो शहर निवासी संघर्ष के रास्ते पड़ने के लिए मजबूर होंगे। किसानों के चेहरे पर रौनक। आज बारिश खुलकर बरसने से किसानों के चेहरों पर रौनक देखने को मिली, क्योंकि जमीन से आसमान तक फैली धूल हरे चारे व चौड़े पत्तों वाली फसलों को प्रभावित कर रही थी। उनको धान की पनीरी लगाने के लिए इस बारिश से काफी राहत मिली है। पंजाब सरकार व कृषि विभाग की तरफ से 20 जून से पहले धान लगाने पर लगाई पाबंदी के बावजूद जिले भर के अलग अलग गांवों में किसानों ने धान की पनीरी लगा दी है, परंतु किसान खेती मोटर के लिए पूरी बिजली लेने के लिए सड़कों पर उतरे हुए हैं। जमहूरी किसान सभा के जिला प्रेस सचिव इकबाल सिंह फफड़े ने पंजाब सरकार से मांग की है कि मौसम में आई तब्दीली देखते किसानों को धान की फसल की सिंचाई के लिए 16 घंटे निर्विघ्न बिजली की सप्लाई दी जाए, जिससे किसान अपनी धान की फसल सही समय पर लगा सकें।